हाय फ्रेंड्स, मेरे एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया था कि मेरी गाड़ी रनिंग में चेक लाइट ब्लिंक करने लगती है। तो उनके प्रॉब्लम को देखते हुए हमें वीडियो बना रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। है न्यू मॉडल 2021 का मॉडल है। और कस्टमर का कहना है कि इसमें जो चेक लाइट है वो ब्लिंक कर रहा है। मेरे पास गाड़ी आई थी ये काम करने के लिए, जो जाली मारा है ना हम लोग ने, बार बार चूहा वायर काट लेता था, इसके लिए वन टाइम काम कर दी है, जाली मार दी है इसमें। तो अभी गाड़ी डिलीवरी दे दिया था, पर कस्टमर लेकर आए रिटर्न, तो बोल रहे हैं कि मेरा चेक लाइट है जो ब्लिंक कर रहा है। तो आपको दिखा देते हैं कैसे ब्लिंक कर रहा है। एक मिनट। ऐसा लाइट ब्लिंक करता है, ये देखो ब्लिंक कर रहा है लाइट। तो जब भी रनिंग करेंगे ना तो रनिंग में लाइट ब्लिंक करता है। तो हमने स्कैन किया है, देखते हैं क्या फॉल्ट आया है। स्कैनर लगाया था तो स्कैन किया तो इसमें कॉइल का तकलीफ बता रहा था। ये आपको दिखा देता हूँ। ये कोड आया है P0302, सिलेंडर 2 मिसफायर डिटेक्टेड, ये कोड है। तो इसमें सेकेंड नंबर जो कॉइल है उसका तकलीफ़ है, वो कॉइल ख़राब हो गया है। तो कॉइल डालेंगे चेंज करके, फिर देखते हैं क्या प्रॉब्लम हो रहा है। इसके सेकेंड नंबर कॉइल में ही कुछ तकलीफ़ बता रहा है। तो सेकेंड नंबर कॉइल खोलते हैं, अपने पास एक पड़ा है कॉइल, वो डाल के देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। 99% कॉइल का ही तकलीफ़ रहता है। तो कॉइल डाल के एक ट्रायल लेके चेक करते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। जैसा है वो चेक लाइट जब भी स्पीड में गाड़ी जाती है ना तभी प्रॉब्लम मालूम पड़ जाता है। तो थोड़ा सा स्पीड में चलाएंगे, 50-60 की स्पीड में जाएगा तो अगर प्रॉब्लम रहेगा तो ब्लिंक करने लगता है लाइट। तो वही एक लास्ट ट्रायल लेते हैं दूसरा कॉइल डाल के, फाइनली प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं चेक करते हैं। स्कैनर लगाओ, थोड़ा स्कैनर लेके आओ फटाक से, उनको छोड़ते हैं। स्कैनर लेके आओ, बोनट थोड़ा गिरा दीजिए। क्या बोल रहे हैं? तो कॉइल फाइनली लगा दिए हैं, अभी देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। भाई गाड़ी निकाल लेंगे, गाड़ी पीछे ले लो ना। ट्रायल पे निकले हैं, देखते हैं प्रॉब्लम आता है कि नहीं। चेक लाइट तो गया है पर वो कभी कभी आ जाता है, ब्लिंक करने लगता है। दूसरा कॉइल डाल दिया है, अभी ट्रायल लेके देखते हैं। गाड़ी तो एकदम स्मूथ चल रहा है, गाड़ी लोड नहीं ले रहा है। मिसिंग था गाड़ी में, मिसिंग तो ख़त्म हो गया है। चेक लाइट का खाली प्रॉब्लम है, तो वो भी देख लेते हैं चेक लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। प्रॉब्लम सॉल्व है। अभी क्या है, चेक लाइट नहीं आ रहा है, ना आएगा क्योंकि गाड़ी स्मूथ है। तो गाड़ी चेक लाइट आना ही नहीं चाहिए। वो कॉइल का ही तकलीफ था, 2 नंबर कॉइल का, तो वो हम लोग ने चेंज कर दिया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू, जय हिंद।